गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। अभी हम दिखाने जा रहे हैं आपको 3D प्रिंटर कैसे वर्क करता है। ये 3D प्रिंटर है, ये इसमें हम सेट कर दिए हैं। उसके बाद ये मटेरियल यहाँ से पास होता है, ये मटेरियल यहाँ से यहाँ जाता है। फिर उसके बाद ये 3D प्रिंटर यहाँ से इसमें इलेक्ट्रिसिटी आती है। फिर ये 3D प्रिंटर ऐसे काम कर रहा है। इसको जो कुछ भी आपको प्रिंट करना है, सपोज दैट ये प्रिंट करना है, आप इसमें सेट कर दीजिए। फिर उसके बाद ये हमको प्रिंट करके दे देगा आफ्टर सम टाइम। ओके, देख लीजिए जिसने नहीं देखा।